नहीं पड़ती है। तो मुझे तो लगता है कि ये बहुत ही तीव्र गति से काम करने वाली पैथी है। अगर मैं बात करूं, आपको बताना चाहूँगा कि अस्थमा के केसेस आते हैं जिसमें बचपन से बच्चों को इनहेलर सिखाया जाता है, बैग में रखते हैं कब उसको ज़रूरत पड़ जाए। अभी आज ही एक महिला लेडी आई थी, मुझे उसने बताया कि 1986 से उसको लंग्स की प्रॉब्लम है और 1986 से वो इनहेलर ले रही है। आप देखिए कहाँ 1980 छुड़ाना है, होम्योपैथी ट्रीटमेंट देना है तो थोड़े महीने तो लगेंगे ना। मैं तो बोलता हूँ कि आपने जितने साल इलाज कराया दूसरी चिकित्सा पद्धतियों में, हमें उतने महीने दे दीजिए, हम तो उतने में ही ठीक कर देंगे। का इलाज यदि करवाते हैं तो उसे ज्यादा समय नहीं लगेगा। हाँ बिल्कुल नहीं लगेगा। वो हमने कोरोना में देखा, कोरोना में लोग नहीं ठीक हो रही थी या कमजोरी नहीं ठीक हो रही थी या सिटी में जो चेंजेस थे वो नहीं गया था, तब हमारे पास आया और 10-15 दिन दवाई लिया, बिल्कुल खांसी ठीक हो गई। लंग्स का जो चेंजेस था सिटी स्कैन में वो भी रिवर्स हो गया। तो इतना फास्ट ट्रीटमेंट है। जहाँ पे कोविड के बाद लोगों को पोस्ट कोविड चेंजेस थे लंग्स में और ब्रीथलेस, वो तो 15 दिन महीने भर में एकदम होम्योपैथी दवाई से एकदम ठीक देखा जाए तो कोरोना के बाद लोगों का विश्वास भी कायम हुआ और लोगों को राहत भी काफी मिली। बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल सही बात। सर 2014 में आयुष मंत्रालय के गठन के बाद में क्या लगता है कि होम्योपैथी को लेकर ज़्यादा कार्य किए गए हैं, लोगों में अवेयरनेस को लेकर ज़्यादा अलग जगाया गया है, किस तरह का एक मूवमेंट रहा ये पूरा? यदि 96 में जर्मनी में सैमुअल हैनीमैन, जो डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन थे, उन्होंने इसका आविष्कार किया था और 1790 से ये यात्रा अब 2023 की ओर आ गई। हम अगर भारत की बात करें तो भारत जो है होम्योपैथी में बहुत अग्रणी है और पूरे विश्व में पहला प्रतिनिधित्व कर रहा है। तो जैसा कि आपने बोला कि 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी जी बने और उन्होंने आयुष विभाग से आयुष मंत्रालय बना दिया, और आयुष मंत्रालय बनने के साथ ही जो हमारा सेंट्रल काउंसिल फॉर रिसर्च इन होम्योपैथी है आयुष मंत्रालय के अंतर्गत, उसमें 2015 से मुझे साइंटिफिक एडवाइजरी बोर्ड का मेंबर बनाया गया और अभी लगातार तीसरी बार मेरा नॉमिनेशन किया गया। मतलब 2015 से लेकर के 2025 तक लगातार मैं उस कमेटी का मेंबर हूँ और मैं बहुत ही क्लोज ऑब्जर्व कर रहा हूँ। पहले जिस तरीके से हम लोग बात कर रहे हैं, काफ़ी सारी बीमारियों पे हम जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं उसके रिसर्च पेपर हम लोग पब्लिश कर रहे हैं इंटरनेशनल जर्नल, और हमारे देश की जो प्रतिष्ठित जर्नल है उसमें हम लोग केसेस पब्लिश कर रहे हैं। तो हम लोग साइंटिफिक अप्रोच को अपना रहे हैं। होम्योपैथी जो है ऐसा दकियानुसी पैथी नहीं है।